नमस्कार, आदाब, है सत श्री अकाल। मैं डॉक्टर आरिफ कुरैशी और आप देख रहे हैं ZRFC यूट्यूब चैनल। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ मौसम, जो हमारा मौसम चेंज हो रहा है, जो मौसम बदल रहा है, पल पल पर लोगों को जुकाम, खांसी, हरारत जैसी शिकायतें बार बार हो रही हैं। तो उन स्थिति में हम लोगों को क्या करना है, ये मैं आपको बताऊंगा। आपको एक बेहतरीन घरेलू नुस्खा जो आप इस्तेमाल करके अपनी इन परेशानियों को दूर कर सकते हैं। जी हाँ मेरे दोस्तों, आपको बहुत ही बेहतर घरेलू नुस्खा बताने जा रहा हूँ जिससे आप अपनी परेशानी को हल कर सकते हैं। अब आप पूछेंगे, मैं पहले तो ये बता दूंगा आपको इनमें किन किन चीजों में आपको उपयोगी है। तो चलिए दोस्तों, पहला नंबर 1 है कि अगर आपके गले में फांस लग रही है, या कि आपके गले में खरखराहट हो रही है, या कि आपके गले में दर्द हो रहा है, आपको खांसी आ रही है, आपको सूखी खांसी आ रही है, या आपको गीली खांसी आ रही है, मौसमी खांसी आ रही है, तो मेरे दोस्तों आप घबराएं नहीं, क्योंकि माहौल खांसी जुकाम में घबराने वाला पैदा हो चुका है। तो इसलिए मैं दोस्तों आपको बहुत ही अच्छा नुस्खा बताने जा रहा हूं, जिसका इस्तेमाल करने के बाद आप पूरी तरीके से स्वस्थ हो जाएंगे। अगर आपके सीने में दर्द या सीने में जकड़न, सीने में एलर्जी या किसी भी प्रकार की आपको एलर्जी है, डस्ट से एलर्जी हो जाती है, धुआं धूल से एलर्जी हो जाती है, तो उन भाइयों और बहनों के लिए मैं बेहतरीन योग और बेहतरीन नुस्खा बताने जा रहा हूं। चूंकि मेरे दोस्तों, मैंने अभी तक जो भी नुस्खे बताए हैं, मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने उन नुस्खों से अपने और अपने दोस्तों के लिए जरूर उससे फायदे उठाए होंगे। तो चलिए दोस्तों, नुस्खा इस तरीके की आपको और खरखराहट आती है ये जब गले में हमारे जकड़न और गले में कफ चिपकने लगता है या जमने लगता है, तो इस स्थिति में हमको खराश पैदा हो जाती है। और ऐसी खराश को समाप्त करने के लिए मैं आज आपके सामने हूं। मेरे दोस्तों, आज 20 तारीख है, तीसरा महीना सन 2021। तो चलिए दोस्तों, कलम और कागज उठा लीजिएगा और लिखना शुरू कर दीजिएगा। आपको क्या क्या लेना है, आपको लेनी मुलेठी चूर्ण। जी हाँ दोस्तों, आपको मुलेठी चूर्ण कहीं भी पंसारी की दुकान पर मिल ही जाएगी। और आप मुलेठी का चूर्ण लेंगे, आपको कितना लेना है मुलेठी का चूर्ण, 25 ग्राम ले लीजिएगा। इस तरीके की खराश में। और उसके बाद आपको काली मिर्च लेनी है, फिलफिल शाह जिसे बोलते हैं फारसी में। आपको काली मिर्च लेनी है 25 ग्राम। मुलेठी का चूर्ण बना लीजिएगा, काली मिर्च का भी आप चूर्ण बना लीजिएगा। और आपको लेनी है पीपली, छोटी पीपर भी उसको बोलते हैं। जी हाँ मेरे भाइयों, आपको पीपली लेनी है और पीपली की मात्रा भी आपको 25 ग्राम ही लेनी है। अब पीपली का भी आपको चूर्ण बना लेना है। जब आपने पीपली का चूर्ण बना लिया मेरे दोस्तों, तो अब आप इसमें इस्तेमाल करेंगे मिश्री। आपको मिश्री का इस्तेमाल कितना करना है, 50 ग्राम। मिश्री वो वाली होनी चाहिए, देशी मिश्री जिसमें धागा निकलता है। अब इन सभी चीजों को बारीक कूट करके चूर्ण आपने बना लिया। और चूर्ण बनाने के बाद आपको इसका इस्तेमाल मैं बता देता हूं, क्योंकि मेरे दोस्तों इस्तेमाल सबसे अति आवश्यक चीज है। पहले तो आप 10 ग्राम की मात्रा में लेकर के आप इसको चाय बनाइएगा। चाय जिस तरीके से पीते हो उसको आप चाय के तरीके से पी लेंगे। कितने टाइम, सुबह, दोपहर और शाम को। जब आपने इसको चाय के तरीके से पी लिया, फिर उसके बाद इस तरीके अगर खराश हो तो फिर आपको उसके बाद क्या करना है कि ये चूर्ण थोड़ा सा, यानी 1 से 2 ग्राम लेकर के शहद लेंगे और चूर्ण को गदेली पर रखेंगे। और रखने के बाद मेरे दोस्तों उसमें शहद मिला लेंगे। शहद मिलाने के बाद उसको इस तरीके से चाट लेंगे और ऊपर से जो आपने चाय बनाई है उस चाय को चुस्कियां लेते हुए पी लेना। मेरा तजुर्बा है ये कि इसमें दमा, एलर्जी, सांस, कफ रुका हुआ, गाढ़ा कफ, आपके यहाँ पर फंसा हुआ कफ, फेफड़ों में जमा हुआ कफ धीरे धीरे करके ये आपका कुछ ही दिनों में निकाल देगा।
मौसमी खांसी, मौसमी एलर्जी के लिए ये बहुत ही आजमूदा नुस्खा है। और उसके बाद लहसुन, लहसुन तो आप सभी जानते होंगे। लहसुन को क्या करना है कि लहसुन को 2 से 3 जवा भूंज लेना है। आग में भूंजना है आपको, गैस में नहीं भूंजना है। 2 से 3 जवा आप इसको आग में भून लीजिएगा और भूनने के बाद आप इसको खा लीजिएगा। और खाने के 1 घंटे बाद तक पानी ना पिए, ना कुछ खाए पिए। आपको बड़ी सी बड़ी एलर्जी देख लीजिएगा, आपको क्या आजमूदार नुस्खा है, आपको काम करेगा। और जिन भाइयों को अगर हमारा नुस्खे में कोई समस्या पैदा हुई, समझ में नहीं आया है, तो हमारे व्हाट्सएप नंबर 9451479641 पर कॉल करके हमसे पूरी मदद ले सकते हैं। और मेरे भाइयों, हमारे द्वारा बनाई गई बवासीर की दवा अगर किन्हीं भाइयों को सीखनी है तो वो भी हमें 9451479641 पर व्हाट्सएप करें। बवासीर इतनी बेहतरीन दवाई है बवासीर की, जो कि आप केवल और केवल 15 दिन में मस्से भी बवासीर के सूख जाते हैं। तो जो लोग इच्छुक हों जरूर हमसे संपर्क करें। तो दोस्तों चलते हैं, फिर मिलते हैं यही दुआओं के साथ कि स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें, आबाद रहें और दोस्तों दुआओं में हमें याद करते रहें। तो खुदा हाफिज।